अगर आप बनारस से हैं तो इसके बारे में तो जानते ही होंगे। यह है चेतगंज की नागकटैया। ये बनारस में प्रसिद्ध नागकटैयाओं में से एक है। यह मेला आमतौर पर करवा चौथ की रात लगता है। इसको आकर्षित बनाने के लिए यहाँ झांकियों का भी प्रयोग किया जाता है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और लाइक, कमेंट, फॉलो करना ना भूलें।